आपके भी एप्पल के हेडफोन में लो साउंड आ रही है, एकदम दबी दबी सी, उस समस्या क्या है आज इस वीडियो के द्वारा जान जाते हैं आप। देखो, तो ईयरफोन हो किसी भी फ़ोन का, ये एप्पल का या एंड्रॉयड का हो, उसमें क्या होता है, ये गंद जमा हो जाता है इस तरह से, कान का जो मैल होता है उसको बोलते हैं ईयर वैक्स। तो इस तरह से डिपॉजिट हो जाता है ये, और ये इसमें छोटे छोटे होल्स रहते हैं, वो बंद हो जाता है एकदम से, तो उस वजह से आवाज़ नहीं आ पाती है एकदम क्लियर। तो वो साफ करेंगे किस तरह से, खोलेंगे, ब्लेड लेंगे एक, ब्लेड को यहाँ पे इसके जॉइंट पे डाल देंगे, जहाँ ये गैप दिखाई दे रहा है यहाँ पे ब्लेड को सावधानी पूर्वक डाल के, और इसकी कैप को खोल लेंगे ऊपर से। ये स्पीकर का डायफ्राम रहता है, ये बसता है इस तरह से, इसको रख देंगे साइड में, और अभी उठाएंगे कैप। तो ये देखिए इसमें जाली लगी हुई है, और एकदम इसमें कुछ दिखाई दे ही नहीं रहा है हमको, उस साइड का दिखना चाहिए पीछे का जाली में से, लेकिन ये एकदम भरी हुई है भाई गंद से। ये देखिए, तो इसलिए आवाज़ दबी दबी आती है, और साउंड क्लियर भी नहीं आ पाती है, एकदम बंद हो जाती है आवाज़, स्लो भी हो जाती है। तो इसको सफाई कैसे करेंगे, पेट्रोल लेंगे और एक ब्रश लेंगे, और इसको रगड़ते रहेंगे इस तरह से जब तक ये साफ़ नहीं हो जाता है। इस तरह से ऊपर मैंने फ़ोटो लगाई है, इस तरह की कंडीशन जब तक नहीं आ जाएगी इसकी, जब तक इसको रगड़ते रहेंगे। तो मैं फटाफट से फास्ट फॉरवर्ड कर देता हूँ इसको, और आपको रिज़ल्ट दिखाता हूँ। एकदम फूंक भी मारनी है, साफ़ करते रहेंगे, और साथ के साथ फूंक भी मारते रहेंगे मुंह के साथ ज़ोर से। तो बाहर से हमने क्लीनिंग कर ली है, अंदर एक फिल्म लगी हुई है इसके, तो इसको सुई की मदद से खोल देंगे, उखाड़ देंगे इसको। ये उखाड़ दिया हमने यहाँ से, और ये देखो जाली दिखाई दे रही होगी आपको, एकदम गंद से भरी हुई है भी अंदर से। तो इसको भी साफ करेंगे हम अच्छे से, इनसाइड पार्ट इसका एकदम देखो, गंदगी कितनी, रब कर रहे हैं तो गंदगी कैसे निकल के आ रही है बाहर। तो इसको भी जब तक साफ करेंगे जब तक इसमें गंदगी सारी बाहर ना निकल जाए। पेट्रोल सब कुछ इसको गला देगा गंदगी को, और फिर एकदम बढ़िया आवाज़ आएगी जेन्युइन तरीके की। अब इसको भी सुई की मदद से ऊपर उठा लेंगे, और यहाँ पे ब्रश लेंगे और पेट्रोल की मदद से क्लीनिंग करेंगे इसकी। एकदम नया हो जाएगा हेडफोन आपका, और बढ़िया बेस निकलेगी उससे, और अच्छी साउंड क्वालिटी निकलेगी। ये फेविबॉन्ड लेंगे इसको दोबारा से चिपकाने के लिए, रबर बेस्ड होता है ये, और इसको दोबारा भी खोल सकते हो। अब ऐसा नहीं है कि परमानेंट ही बंद हो जाए, ये ऐसा नहीं है कि फेविक्विक की तरह काम करता है, अगर आप दोबारा से इसको खोलेंगे तो खुल जाएगा। तो इसका नाम है फेविबॉन्ड रबर एडेसिव बोलते हैं इसको। अच्छा। तो दोबारा से इसको पेस्ट कर देंगे, और हमारी ठीक है साफ हो जाएगी जाली। ये देखिए रिजल्ट देखिए आप। अब आप बताओ इसमें से कैसी आवाज़ निकलेगी, एकदम क्रिस्टल क्लियर साउंड निकलेगी अभी। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। तो इसको दोबारा से पेस्ट करने के लिए क्या करेंगे, जो ग्लू इसकी पुरानी लगी हुई थी
उसको सबसे पहले हटाना है हमको सावधानी से, वरना इसकी कैप इस पे बंद हो नहीं पाएगी अच्छे से। और ग्लू लगाने के फिर थोड़ी सी ग्लू लेंगे, सुई के साथ ही लगानी है हमको, ज़्यादा नहीं लगानी क्योंकि ज़्यादा लगा देंगे तो दिक्कत आ जाएगी हमको। तो सर्कुलर मोशन में इस तरह से लगा देंगे इसके आउटर डायमीटर पे, और फिर कर देंगे क्लोज इसकी कैप को। राइट का राइट पे लगेगा, लेफ्ट का लेफ्ट पे लगेगा इसकी कैप, और इसको दबाए रखेंगे तो इस तरह से चमक जाएगी हमारी और बढ़िया साउंड निकलेगी। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।